जी अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बैक हैदर फैमिली। मैं आपका दोस्त हैदर खान। आज का हमारा मौजू है TCL की न्यू LED 65 इंच की। उसमें क्या फ्यूचर और की डिस्काउंट रेट और क्या प्राइस है, उसके क्या फ्यूचर हैं, वो आपसे भाई से सारा पूछेंगे, आपसे शेयर करेंगे। वीडियो को लाइक घंटी को शेयर कर दीजिएगा, मेहरबानी। तो आए फिर चलें। A few moments later. ये अफजल इलेक्ट्रॉनिक DHA मेन रोड पर आज भाई से हम सारा यहाँ पर तमाम इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ें दस्तियाब हैं। ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीनें और ये फ्रिजें, ये डबल डोर, ये माशाल्लाह फ्यूचर देखे इसके। डबल डोर की फ्रिज है। ये तमाम डबल डोर की फ्रिजें वगैरह लगी हुई हैं। ये डोनट्स सैमसंग हायर, ये तमाम रखा। अब भाई से LED के बारे में पूछते हैं 65 इंच की, कि उसके सॉन्ग फ्यूचर और ये क्या है। तो देखते रहिएगा। हैदर फैमिली को लाइक शेयर और घंटी को दबा दीजिएगा। तो आए फिर चले। ये बिल्कुल न्यू मॉडल है TCL 65 इंच Q मॉडल, बिल्कुल न्यू मॉडल है। और ये इसकी पिक्चर की लुक, ये लवली, क्या बात है। और ये ऑटोमेटिक मशीनें हैं, वॉशिंग मशीनें। ये इसके बारे भाई से फ्यूचर पूछते हैं सारे, ये क्या है और क्या हायर की अच्छी है, डॉलर्स की अच्छी है, कौन सी अच्छी है। तो आए भाई से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाए भाईजान? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा भाईजान, आप यहाँ पे ही होते हैं? जी जी। ये ज़रा हमें वॉशिंग मशीन का ज़रा बताएंगे, इसका क्या हाइट की बता दें। कितने की देंगे? ये 8.5। ये भाई से इसके फ्यूचर पूछते हैं। ये लगी है, ये वाली है भैया, ये 8.5 kg। ये 8.5। ज़रा इसके फ्यूचर हमें बताएंगे। तो भाईजान ज़रा हमें गाइड करें इसके बारे। अच्छा, ये हायर की मिनिमम 8.5 kg में वॉशिंग मशीन आती है। जी जी। तो ये है जिसकी घंटे के हिसाब से हम बात करें तो 10 ईयर से मौजूद रहती है, 3 ईयर पहले बनती है, जी। 1 ईयर पास से बनती है। वाह। और कंपनी की बहुत अच्छी वॉशिंग मशीन है। ऑटो रिस्टार्ट की ऑप्शन मुझे वन टच सोल्यूशन है। जी जी। ठीक है, इसमें आप सॉफ्टवेयर की भी ऑप्शन अवेलेबल है, चकने भी डाल सकते हैं। तो बड़ी बात है कि इसके अंदर फिल्टर उन्होंने बहुत अच्छा दिया हुआ है। जी। फिल्टर बहुत अच्छा है। इसमें अगर आप कपड़े का जो पेन वगैरह या फिर धागे वगैरह होते हैं, इसके अंदर इजी हो के आ जाते हैं। उसके बाद अगर हम इसके ड्रम की बात करें, ड्रम इसका पिल्लू ड्रम है। इसमें अगर आप कोई कपड़े डालते हैं तो इसमें आपके कपड़े डैमेज नहीं होते हैं और मतलब कि सफाई अच्छी हो जाती है इसकी। और रगड़ते हैं तो बहुत अच्छे वॉश हो जाते हैं। और इसमें फ्यूचर की अगर हम बात करें ना, तो इसमें फ्यूचर बहुत अच्छा है। इसमें डेलीकेट की भी ऑप्शन मौजूद है। डेलीकेट से मुराद ये होता है कि अगर आपने कहीं फंक्शन पे जाना है या कहीं अदरवाइज कहीं फंक्शन में जाना चाहते हैं, तो आप कहते हैं हमें घंटे में तक आ जाना है, तो आप इसे डेलीकेट आधे घंटे तक इसका लगा देंगे ऑप्शन। तो मतलब आधे घंटे के बाद ये स्टार्ट हो जाएगी खुद ही ऑटोमेटिक। ऑटोमेटिक। आधे घंटे का टाइम लगाएंगे, आधे घंटे बाद स्टार्ट हो जाएगी। तब आप लोग फंक्शन वापस आते हैं, कपड़े
वॉश होकर स्पिन होके पड़े हुए हैं। और उसके बाद हम बात करें कि इसमें क्विकी का ऑप्शन मौजूद है, क्योंकि आप होते हैं कहीं आपने इमरजेंसी आना कि आपका कहते हैं 10 या 15 मिनट में आपके कपड़े वॉश हो जाते हैं, तो इसमें क्विकी का ऑप्शन मौजूद है जिसमें आपके 10 से 12 मिनट में कपड़े आपको वॉश होकर स्पिन होके मिल जाते हैं। और उसके बाद इसमें आप हैवी क्वालिटी जैसे कि सिंगल ब्लैकेट उसमें आप डाल सकते हैं, जीन्स की भी ऑप्शन मौजूद है इसमें भी आप डाल सकते हैं। इसे हमें ऐसे कहते हैं वूल वाले कपड़े की भी ऑप्शन इसके अंदर मौजूद है। यानी कि आप कहते हैं सबसे अच्छी ये है। बेहतरीन वॉशिंग मशीन है, वो कम प्राइस है, बहुत अच्छी चीज़ है। ऊपर कंपनी की इसके ऊपर प्रमोशन भी लगी हुई है। ये सिर्फ आपके अफजल इलेक्ट्रॉनिक पे? ये सिर्फ अफजल इलेक्ट्रॉनिक में लगी हुई है और कहीं भी नहीं, सिर्फ अफजल इलेक्ट्रॉनिक में DHA ब्रांच में लगी हुई है। DHA ब्रांच। चले मैं इंशाल्लाह आपका नंबर नीचे मेंशन कर दूंगा। जो भैया आपसे पे बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। ये इसके तमाम फीचर, ये जो उसमें कैटेगरी है, सारे भाई ने आपके साथ शेयर की है और भाई का नीचे नंबर मेंशन कर दूंगा। जिस भाई को कोई भी इलेक्ट्रॉनिक की चीज़, घर की फ्रिज, वॉशिंग मशीन, LED, कोई भी चीज़ ज़रूरत हो वो भाई से रब्ता कर सकता है। मेन गुलेबर रोड, DHA आदिल हॉस्पिटल से चंद कदम आगे अफजल इलेक्ट्रॉनिक, ये नीचे नंबर भाई का मेंशन कर दूंगा। कोई भी इनसे कॉन्टैक्ट कर सकता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और घंटी को दबा दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।